इंडिया में 3 ऐसे ट्रैक्टर जो कम बजट में सबसे ज्यादा पावरफुल हैं। तो कौन से हैं ये ट्रैक्टर, आइए जानते हैं इस वीडियो में। नंबर 1, स्वराज 744 FE। ये ट्रैक्टर 7 लाख रुपए के अंदर में आ जाता है, जिसमें आपको 35 HP का दमदार पावर मिलता है। नंबर 2, महिंद्रा 585। इस ट्रैक्टर में ठीक ठाक पावर देखने को मिल जाता है, जिसका प्राइस है 8 लाख रुपए। नंबर 3, सोनालिका DI 745। ये ट्रैक्टर 50 HP में आने वाला सबसे अफोर्डेबल ट्रैक्टर है, जिसमें दमदार पावर और फीचर्स मिलते हैं।